on ground first of all update of yours. गजपत जिला उड़ीसा का गजपत जिला है, यहाँ वो जोर से आंधी की तरह एक परिस्थिति देखने को मिला है और जो कहा जाए तो यहाँ बारिश भी बहुत जोरों से चल रही है और जो बस्ती की इलाका है वहाँ से बहुत सारे लोग नियरेस्ट जो स्कूल घर है वहाँ जाके रह रहे हैं। जी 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 गजपति, जिस तरह से आपने बताया कि वहां पर जो है अभी हवाएं चल रही हैं, भारी बारिश भी वहां पर है, किस तरह से वहां से लोगों को निकाला जा रहा है, किस तरह का वो पूरा इलाका है? जी ये तो पहले से ही डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की ओर से एनडीआरएफ टीम और जो हमारा ओडीएफ टीम है वो आके टुकड़ी टुकड़ी में बच गए हैं और उनका काम जोरों शोरों से चल रहा है। उनके साथ रबर बोट और जो ब्रांच कटर मशीन ये सब भी है। जी जी जी, किस तरह से वहां पर, किस तरह से जो लोग हैं वो तैयार हैं और किस तरह से उनमें पैनिक ना फैले, इस तरह के प्रबंध किए गए हैं, क्योंकि कुछ ही समय शेष रह गया है? देखिए पैनिक तो है उनके अंदर क्योंकि यहाँ ज्यादा से ज्यादा इलाका जो गांव की इलाका है और उनकी तक ये जो हमारा मीडिया भी पहुंचना भी बहुत कष्ट है। फिर भी जो प्रशासन की ओर से बहुत सारी प्रचार वगैरह वगैरह किया गया है और एक ओर से देखा जाए तो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन सक्सेसफुली अभी जो सभी पंचायत और ब्लॉक में भी वो टुकड़ी टुकड़ी में बट के ये काम शुरू कर दिया है। जिस तरह से आप बता रहे हैं कि तमाम तरीके पर वहां पर प्रयास किया जा रहा है और छोटी छोटी टुकड़ियों में भी कोशिशें की जा रही हैं लोगों को पहचान करने की, क्या लोग वहां पर, लोगों तक ये सूचना वहां तक पहुंच पा रही है, उनसे संपर्क हो पा रहा है और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक संपर्क हो, इस तरह की जो प्रबंधों, किस तरह की कोशिशें वहां पर जारी हैं? कोशिश कहा जाए तो प्रशासन की ओर से ये जो सेटेलाइट फोन है उसके माध्यम से ही कहाँ कुछ क्या हो रहा है वो सब खबर सूचना वो गैदर कर रहे हैं और जो प्रशासन की लोग लगे हैं रेस्क्यू काम में वो भी सूचना मिलने के बाद वहाँ पहुँचने के लिए कोशिश जारी रखी है। जी, जहां पर ये गजपति जो इलाका है वो जो कोस्टल लाइन है उसके कितना करीब है, इसकी अगर भौगोलिक स्थिति के बारे में हम बात करें तो? भौगोलिक स्थिति कहा जाए तो यहाँ से जो पड़ोसी आंध्र प्रदेश Well, we'll try to get back to Ganesh Kumar Raju in a while, a correspondent giving us inputs from Gajapati, which happens to be around 80 to 90 kilometers from Kalingapatnam. Kalingapatnam is also line and happens to be in that sensitive and vulnerable coastline. We will now get across to a correspondent, Vishwanathan Rao, joining us from Jagat Singhpur on phone line. Mr. Rao, can you hear me? Mr. Rao, can you hear me? Well, in the meanwhile, let's... Vishwanath Rao from Jagat Singhpur joining us on phone line live. Mr. Rao, can you hear us? Well, we'll try to get back and get you more inputs. Meanwhile, let's quickly update our viewers. The latest from Shashidhar Reddy, NDMA Vice Chairman, he said that water from Hirakund Dam has been released to create a flood cushion following the anticipation of heavy downpour, heavy rainfall. As you already know, that 6 p.m. to 8 p.m. is the expected time of landfall and heavy downpour is also expected. He did also mention that Government of India and all states and all, in fact, respective ministries are totally geared up to tackle this situation and have their contingency plans in place. He did say that all concerned ministries have their own contingency plan in place. Also, he did say that for NDMA, this also happens to be the biggest ever deployment of the NDRF personnel. Around 2,300 personnel have been deployed in various rescue and relief operations in Odisha as well as Andhra Pradesh, who have been working on war footing in the last 48 hours to assist
fall this evening in Odisha and Andhra Pradesh. 6 to 8 p.m. is the expected time for the landfall, and Falin is currently positioned nearly 150 kilometers off the coast of Gopalpur in Odisha, which is likely to be the epicenter of the storm. And these are the visuals of Vizag, Visakhapatnam, the live visuals from there. Director General of Meteorology, L.S. Rathore, told news persons in Delhi a short while back that cyclone is expected to hit the coast between 6 to 8. That is the expected timeline, and is also likely to stay for around 6 hours before moving ahead. He also did say that wind speed could reach up to 240 kilometers per hour. And in the last live presser of NDMA Vice Chairman Shashidhar Reddy, he did say that this cyclone Falin has been declared as Category 6, which is very destructive. जी बिल्कुल सकल, जिस तरह से हमने देखा कि शशिधर रेड्डी ने इस बात पर खुशी भी जताई कि और राहत महसूस की कि जिस तरह से जो विदेशी एजेंसीज थी इसके दर्जे को ज्यादा करके आंक रही थी, 7 इसका दर्जा बता रही थी, और भारतीय मौसम विभाग ने इसका 6 दर्जे का इसे बताया था, वही बात सच निकली और विदेशी एजेंसियों को इसकी जो दर्जा था वो घटाना पड़ा, और ये लगातार वो जानकारी इसके बारे में दे रहे थे। इससे पहले चक्रवात फैलन के बारे में मौसम विभाग के महानिदेशक एलएस राठौड़ ने बताया कि ये 210 से 220 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आगे बढ़ रहा है और शाम करीब 6 बजे से 8 बजे तक ओडिशा के गोपालपुर के तट को पार करेगा, और इसका जो असर है वो अभी से दिखाई दे रहा है। तमाम वहां पर जो संचार सुविधाएं हैं उसको लेकर दिक्कतें आ रही हैं, संपर्क लोगों से करने की कोशिश की जा रही है लेकिन संपर्क में थोड़ी सी परेशानियां आ रही हैं। इसी वजह से ताजा रिपोर्ट के मुताबिक चक्रवात फिलहाल गोपालपुर तट से भुवनेश्वर के लिए भी वहां पर पहुंचा दिया गया, और बागडोगरा और बैरकपुर से सैनिकों को भेजा गया है इसके लिए, वहां पर कोस्ट गार्ड भी तैनात हैं किसी भी स्थिति से निपटने के लिए। ऑलराइट, दीज आर द विजुअल्स फ्रॉम पारादीप अलोंग द ओडिशा कोस्ट लाइन। नाउ रिजवाना अख्तर आवर कॉरेस्पॉन्डेंट जॉइन्स अस फ्रॉम पुरी। रिजवाना, अपडेट आवर व्यूअर्स, व्हाट इज द सिचुएशन देयर एज ऑफ नाउ? इज जस्ट इनफैक्ट लेस देन 15 मिनट्स लेफ्ट फॉर द लैंडफॉल। What is it there, especially the coastline, the arrangements, the contingency plans?